अगर आपके घर के बाहर या छत से बिल्ली की बोलने की आवाज आती है तो सावधान हो जाओ, क्योंकि ये बिल्ली बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो सकती है। इस वीडियो को पूरा देखो। अफ्रीका में एक कपल रहता था जिसके खिड़की के बाहर से रोजाना बिल्ली के बोलने की आवाज आती थी। तो उन्होंने एक दिन कैमरा ऑन करके जैसे ही पर्दे को उठाया, कुछ इस तरह का हाल था।